الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد حتى ترضى اللهم لك الثناء ولك المجد اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى وجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم صل على محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى وجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من التوابين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين اللہ ہم تمام کے گناہوں کو معاف فرما خطاؤں کو درگزر فرما رحم کا کرم کا عفو کا عافیت کا معاملہ فرما یا اللہ یہ سارے تیرے بندے بندیاں تیرے گھر کی حاضری دے کر آئے ہیں گناہوں سے پاک صاف ہو کے آئے ہیں یا اللہ بقیہ زندگی کو تیرے مرضیات کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرما اب تک کی زندگی تیری نافرمانی میں گزری ہے تیری حکم عدل میں گزری ہے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مذاق ہم نے اڑایا ہے یا اللہ ہماری پچھلی زندگی کو معاف فرما دے بقیہ زندگی کو تیرے مرضیات کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ ہم سب نے جگہ جگہ ارادہ کیا ہے کہ ہم نمازیں نہیں چھوڑیں گے یا اللہ اس پر پابندی کی توفیق نصیب فرما جتنے مرد مسلمان مرد ہیں عورتیں ہیں جتنے گئے تھے سارے کے سارے مردوں کو عورتوں کو قبول فرما لے تقریباً 390 افراد گئے تھے رمضان کے بعد میں ان تمام کی زندگیوں کے بدلنے کے فیصلے فرما یا اللہ تو نے ہماری گندی آنکھوں کو تیرا پاک گھر کا دیدار کروایا ہے ہم اس کے بالکل لائق نہیں تھے بالکل ہم اس کے لائق نہیں تھے ہم گناہگار بندے ہیں جگہ جگہ ہم نے گناہ کیا ہے پوری زندگی ہم نے گناہ کیا ہے اس کے باوجود تو نے ہم پر فضل فرمایا کرم فرمایا احسان فرمایا کہ تو نے اللہ ہمیں وہاں پاک گھر کی زیارت کی توفیق نصیب فرمائی یا اللہ مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب فرمایا وہاں کی عبادتیں اے اللہ ہم نے جتنا کیا ہے اس کو قبول فرما لے ٹوٹی پوٹی عبادتیں ہم نے کیا ہے اللہ اس کو قبول فرما لے اللہ تمام عبادتوں کو قبول فرما لے یا اللہ تمام عبادتوں کو قبول فرما لے یا اللہ بے شک ہم سے بہت ساری غلطیاں ہوئی کوتاہیاں ہوئی بہت ساری غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں اے اللہ تمام کو معاف فرما کر یا اللہ تمام عبادتوں کو قبول فرما لے تمام عبادتوں کو قبول فرما لے یا اللہ ہم کو بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرما بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرما بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرما یا اللہ ہم کو ایک چسکا لگ گیا ایک شوق لگ گیا اب تک تیرا گھر ہم نے نہیں دیکھا تھا آج ہم نے دیکھ لیا ہمیں شوق ہے کہ بار بار وہاں جاتے رہیں ہر سال وہاں جاتے رہیں اے اللہ ہمیں ایسا چسکا پیدا فرما دے یا اللہ ہمارے لیے اسباب مہیا فرما دے یا اللہ یہ اتحاد گروپ والے یا اللہ ان کی یہ ہمارے محسن ہیں کہ ہمارے اے اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی صلاحیتوں کے باوجود ٹوٹے پوٹے پیسوں کے باوجود وہاں تک جانے کا سفر مہیا ان لوگوں نے کیا ہے اے اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرما یا اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرما یا اللہ ہم کا ہمارا بہت اے اللہ اکرام انہوں نے کیا مکے کے اندر اکرام کیا مدینہ کے اندر اکرام کیا یا اللہ وقت سے پہلے کھانا تیار کر رکھتے تھے تمام عبادتوں کو اچھے ڈھنگ سے کرنے کے لیے معلم احباب کا انتظام کرتے تھے یا اللہ ان تمام کے جائی تمناؤں کو پورے فرما یہ نوجوان بندے ہیں بہت سارے حفاظ ہیں بہت سارے نوجوان ہیں یا اللہ تیرے حجاج کی معتمرین کی خدمت کر رہے ہیں یا اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما یا اللہ ان جو کچھ رکاوٹیں آنے والی ہیں اللہ اس کو ختم فرما یا اللہ ان کو خوب ترقیہ سے مالا مال فرما اے اللہ ان کی حاسدین کی حسد سے حفاظت فرما شریروں کے شرارت سے حفاظت فرما جادوگروں کی جادوگری سے حفاظت فرما یا اللہ ان کو اے اللہ سراسر نفع اے اللہ پیدا فرما نقصان سے حفاظت فرما یا اللہ ان کی اور اچھے طریقے سے حجاج کی معتمرین کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ اور زیادہ خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ جو کچھ انہوں نے خدمات کیا اللہ اس کو قبول فرما اے اللہ اس کو ذریعہ سبب بنا کر یا اللہ ان کی پوری نسلوں کو ہدایت نصیب فرما یا اللہ پوری نسلوں کو ہدایت نصیب فرما اللہ ان کا بار بار وہاں حاضری کو اے اللہ قبول فرما یا اللہ ہماری طرف سے
अल्लाह पूरी उम्मत की तरफ से इनको जज़ाए खैर नसीब फरमा। अल्लाह इनके वालिदैन को सेहत कामिला आजिला मुस्तमर्रा दाइमा नसीब फरमा। अल्लाह जितने अल्लाह इतने इनके पार्टनर्स हैं या जितने खिदमत करने वाले हैं तमाम की रोजी के अंदर बरकत नसीब फरमा, तमाम के जायज तमन्नाओं को पूरे फरमा, तमाम के रिश्तेदारों को सेहत कामिला आजिला मुस्तमर्रा दाइमा नसीब फरमा, इन तमाम की जायज तमन्नाओं को पूरे फरमा। अल्लाह हमें से जिन लोगों ने वहाँ जो जो दुआएं मांगी है अल्लाह सबको कबूल कबूलियत नसीब फरमा। हम में से जो जिस लाइन से परेशान हाल है अल्लाह तमाम की परेशानियों को दूर फरमा, आफियत वाली रोजी मुकद्दर फरमा, हलाल तय्यब रोजी मुकद्दर फरमा। अल्लाह हम सब वहाँ तेरे घर के दीदार के सामने अल्लाह हमने दुआएं किया है कि अल्लाह हमको हराम रोजी से हिफाजत फरमा कर, हलाल तय्यब पाक रोजी नसीब फरमा, मुश्तबा लुक्मे से हिफाजत फरमा। अल्लाह हलाल रोजी नसीब फरमा। अल्लाह हमारे दुनिया आखिरत के मसाइल को हल फरमा। अल्लाह मौत पर इस्तकामत के साथ कलमे वाली मौत नसीब फरमा दे। अल्लाह जब तक हमारी मौत ना आए उस वक्त तक पाबंदी के साथ मर्दों को जमात के साथ पांच वक्त की नमाजों की अल्लाह तौफीक नसीब फरमा, जमात के साथ नमाज पढ़ने की तौफीक नसीब फरमा। जितने औरतें हैं अजान के फौरन बाद नमाज पढ़ने की तौफीक नसीब फरमा, अल्लाह पांच वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह हमको तूने एहसान फरमाया करम फरमाया कि ये सारे लोग जितने हमारे रिश्तेदार हैं मोहब्बत की निगाह से अजमत की निगाह से देखेंगे कि अल्लाह का घर का दीदार करके आए हैं। या अल्लाह हमारी जिंदगियां भी ऐसी ही बना दे। अल्लाह हमारी जिंदगियों की वजह से हमारे अल्लाह तेरे घर का या तेरे अल्लाह तेरे दीन को बदनाम होने से हिफाजत फरमा ले। या अल्लाह सारे लोग हमको ये देखते हैं कि ये हाजी हैं, ये नमाजी हैं, ये उमरा करने वाले हैं। या अल्लाह हमसे ऐसा कोई भूल न फरमा जिससे तेरा दीन नाराज होता हो या तेरा दीन बदनाम होता हो। अल्लाह हमें आफियत के फैसले फरमा ले, हमारे जायज तमन्नाओं को पूरे फरमा ले। या अल्लाह बकिया जिंदगी के अंदर सुन्नतों वाली जिंदगी नसीब फरमा दे, एक एक सुन्नत को जान जान कर अमल करने की तौफीक नसीब फरमा। तेरे हबीब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे अथहर पर गए, वहाँ हमने बहुत सारे सलाम पढ़ा, बहुत सारी दुआएं की हैं। अल्लाह तमाम दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह आपके हबीब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल में अल्लाह हमारी जिंदगियों के सवरने के फैसले फरमा। अल्लाह जो मांगा गए वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गया वो भी अता फरमा। अल्लाह हमारी दुआओं को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल में कबूल फरमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैरि मा सअलका मिन नबिय्यिका व अब्दिका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊदु बिका من شر ما استعاذك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون صلي وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين यहां से कब गए थे हम पीर की शाम को गए थे 15 तारीख की शाम को अच्छा कितने दिन का था 15 दिन का सफर कैसा लगे आप बहुत अच्छा लगे आप बहुत अच्छा देखभाली देखे बहुत अच्छा खाना पीना दिए हमारी देखभाल ज्यारातन भी अच्छा कराए तो आप क्या कहना चाहते हैं उनका शुक्रिया अदा करती पहले अल्लाह का शुक्रिया बाद उनका शुक्रिया अदा करती अल्लाह हमारे रिश्तेदार पूरे दादा को इनके साथ अभी हमारे रिश्तेदार जाने वाले हैं इनके साथ बहुत कम पैसे में बुला ले रहे कामयाबन 15 तारीख को हम निकले अल्लाह का शुक्र बहुत अच्छा था जाने में भी अच्छी हमारी हिफाजत हुई जाको भी अच्छे तौर से पहुंचे हमें अल्लाह का शुक्र हमने अच्छे से अच्छा खाना मिला अच्छे से अच्छी जगह मिली अच्छे से अच्छा हमने रूमा मिले सब बस अच्छा हुआ और हमें जियारत करना तो भी हमने अच्छा ही एसी बस में बुलाने को गए सब बस की सहूलत हुई बहुत माशाल्लाह बहुत खुशी हुई बहुत खुशी हुई अल्लाह तुम्हारा इस साथ पैकेज बहुत अच्छा चलें दे आराम से क्या बोलो अल्लाह जाते रहे हमना भी हो बुलावा आन दे हमना अति खुशी हो रही है इतने पैसा में नहीं होता ये काम में फिर भी उनका करोड़ों का शुक्र अदा करना मैं बोल रही हूँ ना अल्लाह उनको अच्छा रखना बहुत अच्छा रखना उनको उन्हें भी है नी अच्छे रहे तो हमना भी बुला ले जाती भेजती बहुत शुक्रिया माँ बहुत शुक्रिया तुम्हारे पूरे जनिया का शुक्रिया अपना तो नामा याद नहीं बोल रही हूँ पूरे जनिया का सुलेमान रहमतुल्लाहि व बरकातुहू भाई मैसूर में जो है जितनी मेहनत से जितनी कोशिश से ये सुलेमान भाई उस्मान भाई और उनके और एक भाई जुबैर जी तीनों भाइयों मिलकर जो काम कर रही बड़े आला पैमाने पर कर रही हमें जो है हमारी उम्र इतनी हुई 70-75 साल इस अंदाज से काम करने वालों को हमें नहीं देखे मैसूर में कर रही एक दो चार नहीं कर रही लेकिन ये लोग जो है
बड़ी मेहनतों से कोशिशों से तमाम अहबाब को, गरीब आदमी है तो यही पैसे से हमारा 5-5 हजार करके साल में जाने की कोशिश कर रहा है। हर आदमी की इरादा जाने की नियत है जा रहा है, तो इन लोगों की इसके पीछे से बड़ी मेहनत है। अल्लाह ताला की मेहनत को कबूल फरमाए। दीनदार लोग आएंगे, इनके वालिद भी दीनदार, इनके बच्चे भाई भी पूरे दीनदार, अल्लाह इनकी मेहनत को कबूल फरमा कर हज का जरिया शुरू हो दे। हज को इसी तरीके से आसानी से, मैं चाहता हूँ कि पूरे पैसे जमाने की ताकत में साथियों में कोई मालदार हम दे लेता है तो ये क्या करें, इंस्टॉलमेंट का सिस्टम शुरू करें कि पैसे हज के लिए इतने लाख रुपए होते ही, आप अगर हर महीना इतना इतना जमा करेंगे तो मैं इंशाल्लाह आपको हज को लेकर जाएंगे। बहुत सारे लोग हैं जो हज भी कर लेते हैं इंशाल्लाह। मेरी आपसे गुजारिश है इस प्लान को कबूल या कोशिश करें, इस प्लान में प्लान को जारी हो, अल्लाह ताला की मेहनत को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमें जो है और ऐसे और अफसर साहब भी जो है बार बार जो है आकर पूरा रिपोर्टिंग कर दिए कि मैसूर की रिपोर्टिंग आने के बाद मैसूर की रिपोर्टिंग का नक्शा बदल गया, मैसूर के जो है पूरे आलम में जानने वाले हो गए अफसर साहब जैसे। अल्लाह ताला वापसी हुई है, आपका जो काफिला गया था उम्रे के लिए आपकी वापसी हुई है, वहाँ के जो भी इंतजाम थे इत्तेहाद इंटरनेशनल ट्रेवल्स की जानिब से वो आपको कितने मुतमईन कर गए? अल्लाह के फजल से इत्मीनान से हम यहाँ पर से यहाँ से लेकर गए, वहाँ इत्मीनान से हमें उतरे फ्लाइट के जरिए से, बाकायदा हमारे पास बस आई, वहाँ से बस ले आकर जो है रूम में क़याम कराया, वहाँ से खाना पहले से तैयार था, खाने पानी का निज़ाम, रूम में रहने का निज़ाम, तमाम इत्मीनान का अल्लाह अच्छे से गुजरा। एक दो गलतियाँ छोटे मोटे गलतियों को बड़ी बनाना से बाहर रही है, अल्लाह फजल जो इसके पीछे मेहनत करिए लोग, हर जगह मक्के में भी अच्छी हमारी खिदमत हुई, मदीना भी अच्छी खिदमत हुई, और वहाँ से मदीना बेंगलुरु से जाए तो वहाँ भी जो है सफर का इंतजाम अच्छा रहा, बस इंतजाम से इत्मीनान से है। हमें इनका शुक्रिया अदा करते हैं हमारे तमाम साथियों की जानिब से। नौजवान साथी हैं आप, इस वक्त यानी किस तारीख को जो है आप यहाँ से निकले और आज आप वापसी आए हैं, क्या कहना चाहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो फ्लाइट है 15 तारीख की नाइट को यहाँ से निकली और वहाँ पर जो है 16 तारीख को मोहरिब को पहुँचे, तो अल्हम्दुलिल्लाह सारा बहुत बसों का निज़ाम पूरा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा था और रूमें भी बिल्कुल करीब में थी, हरम में जो है वो क्लब कवर जो है उसके पीछे बिल्कुल पीछे, बहुत आसानी के साथ जितने भी बुजुर्ग रहे चाहे चल के नहीं जा सकते वो भी अल्हम्दुलिल्लाह चल के जा सकते हैं, इतने करीब रूम थी। और जो दूसरे जो लोग 1-1.25 लाख रुपए जो लेके रूम वगैरह देते हैं ऐसे ही रूम हमें भी अल्हम्दुलिल्लाह साइट पर 5,000 रुपए में अल्हम्दुलिल्लाह रूम भी बहुत करीब में मिली, मदीने मुनव्वरा के अंदर भी जो है रूम करीब में मिली, और अल्हम्दुलिल्लाह मक्के मुकर्रमा में सारी ज्यारतें अल्हम्दुलिल्लाह बसों के जरिए से करवाया गया और मदीने मुनव्वरा में भी सारे ज्यारतों को अल्हम्दुलिल्लाह गाइडलाइन के जैसे सारे पूरे एक साथी रहते हैं पूरा गाइड करते हैं, खुसूसी खुसूसी जगहों पर बुला के लेके जाके पूरा नक्शे बताते हैं फलानी जगह पर यह है फलानी जगह पर यह है, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा था, रूम में बिल्कुल करीब है, खाना भी माशाल्लाह बहुत बेहतरीन था, तो वापसी में जो है पूरे इत्मीनान के साथ आप जी अल्हम्दुलिल्लाह वापसी में भी बिल्कुल इत्मीनान के साथ हमारा सफर रहा, कोई तकलीफ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी मैं दूसरों से भी दावत देता हूँ कि अगर जाना चाहे तो पैसे भी बिल्कुल कम है, सर्विस भी बहुत अच्छी है, अगर आप जाना चाहते हैं तो आराम से जा सकते हैं, कोई रंजिश की बात नहीं है और कोई सोचने की बात नहीं है, डाउट की भी बात नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह हम लोग इत्तेहाद इंटरनेशनल जो ट्रैवल्स है इसकी सबसे पहली जो दुआ हुई थी वो मैं जहाँ खुतबा देता हूँ उसके बिल्कुल करीब में ही ये हमारे जिम्मेदार मस्जिद के जिम्मेदार के बच्चे हैं, हमारे सामने के बच्चे हैं माशाल्लाह, ये इसके बावजूद तो उन्होंने शुरू किया था, मैं और हमारे मुफ्ती ताजुद्दीन साहब गए थे, मुफ्ती ताजुद्दीन साहब को हमारे जावेद साहब हाफिज़ जावेद साहब ये मेरे साथी हैं ये लेकर आए, तो हजरत से ये कहा कि हजरत दुआ कराओ, हजरत बोले मैं तुझे मानता नहीं रहे जब तक तो अच्छी सर्विस देकर हाजा को बुला लग जाता नहीं उस वक्त तक तुझे ये नहीं करता, अभी माशाल्लाह तकरीबन इन्होंने 4,000 से ज्यादा बच्चों का हाजियों का 4,800 मोतमरीन को अब तक ये लेके गए हैं, लेकर जाकर उमरा करवाए, जितने उमरा करवाए हैं माशाल्लाह सब मुतमईन होकर आए, हम लोग भी गए थे, रूमों के एतबार से बहुत एकदम नज़दीक हैं, मक्का मुकर्रमा में क्लॉक टावर के बिल्कुल पीछे के इब्राहिम खलील रोड में 10 मिनट का रास्ता है, बिल्कुल 10 मिनट का, 10 मिनट से ज़्यादा का रास्ता नहीं, और मदीना मुनव्वरा के अंदर तकरीबन जो है 7 मिनट का रास्ता है, एकदम करीब एक ही रास्ता है, एक रास्ते में इनके रूम है, खाने वगैरह की सर्विस बहुत अच्छी थी, खिदमत इनके अल्लाह ताला इनको कबूल फरमाए,
हाँ, इस मरतबा जो रमजान के बाद में तकरीबन 19 या 20 तारीख को जो काफिले जाने वाले थे, वो काफिले को वीजे की बुनियाद पर, इनका कोई ये इशू नहीं था, ना फ्लाइट का इशू था, ना वहाँ की बुकिंग का इशू था। मैं खुद अपने तरफ से वहाँ का जो मैनेजर है, होटल का मैनेजर, उनके पास गया जाके, चूंकि यहाँ बेचैनी थी, बहुत सारे बेचैनी थी, तो उसके लिए मैं वहाँ के होटल के मैनेजर के पास मैं खुद गया, जाके बात किया कि भाई ये जो 19 तारीख को बैच आने वाली थी, 30 तारीख तक जितने आने वाले थे, इनकी बुकिंग आपके पास है? उन्होंने बाकायदा मुझे दिखाया कि हाँ बुकिंग है इनकी, खाने की बुकिंग थी, होटल की बुकिंग थी, फ्लाइट की बुकिंग थी, सिर्फ ताशिरा की बुनियाद पर, यानी वीजा की बुनियाद पर इनका थोड़ा सा ये हो गया। जितने लोग हैं वो सारे इत्मीनान से रहे, जो ये जिनको मौका नहीं मिला है, इंशाल्लाह इन लोगों ने भी बात किया, इनके भाइयों से मेरी बात हुई, तो उनका ये इरादा है कि जितने अभी जाने वाले थे उनको जुलाई की फर्स्ट वीक में ये सारे अहबाब को डिस्पैच किया जाएगा। बखिया जुलाई के जितने बैच हैं वो बाद में करेंगे, फर्स्ट वीक को ये जितने बैलेंस हैं उनको भेजा जाएगा। अल्लाह ताला इनकी खिदमत को कबूल फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरुम व अहसनल्लाहु जज़ा। जितने लोग ये खिदमत कर रहे हैं, चाहे ये भाई हो या हाफिज साहब हो, बहुत सारे नौजवान भी खिदमत कर रहे हैं, मक्के के अंदर भी खिदमत कर रहे थे, यहाँ से भी खिदमत करने वाले हैं, हमारे ड्राइवर साहब हैं, मुस्तकिल उमरे को लेके जाते हैं, अच्छी खिदमत करते हैं, वहाँ एयरपोर्ट के अंदर भी माशाल्लाह इन्होंने पैकिंग वगैरह बहुत अच्छे ढंग से किया। जितने कर रहे हैं वो अल्लाह के लिए कर रहे हैं, अल्लाह ताला इन तमाम की खिदमत को कबूल फरमाए, हम सब इनका शुक्रिया अदा करते हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरुम व अहसनल्लाहु जज़ा। माशाल्लाह आपका चैनल वहाँ भी मशहूर है, जितने लोग मिले हैं, हमारे खुद ससरे हैं, उन्होंने भी ये कहा, मदीना मनवरा के अंदर रहते हैं, कि मैं अफसर मैसूरी का एक भी वीडियो मिस नहीं करता। अल्लाह ताला जज़ा खैर नसीब फरमा, आपकी खिदमत को कबूल फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से आज का हमारा ये काफिला भी वापस आया। इससे दो दिन पहले भी हमारे चार ग्रुप वापस आए, जो जजीरा के थे और जो दो सऊदी एयरलाइंस के थे, और इंशाल्लाह इसके बाद भी कल और परसों इंशाल्लाह जुम्मा तक जितने भी हमारे अहबाब, ये अप्रैल 13 तारीख से लेकर 18 तारीख तक तकरीबन 390 बड़े और बच्चे भी तकरीबन 7-8 थे, तकरीबन 400 के करीब, इंशाल्लाह ये जुमेरात या जुम्मा तक इंशाल्लाह वापस आ जाएंगे। जितने भी आप इंशाल्लाह हमारे पूरे हाजी मदीने मुनव्वरा में मौजूद हैं, जो भी वहाँ हैं, इंशाल्लाह जुम्मा तक वापस आ जाएंगे। जिस तरह जितने भी करके आए, उनकी जानिब से आपका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, तो आप उनके तालुक से क्या कहें? मैं अल्हम्दुलिल्लाह में जो है खिदमत कर रहे हैं सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए कर रहे हैं, किसी आदमियों को दिखाने के लिए नहीं। हमारा पहले ही दिन से आपके इसमें वीडियो डाले, उस टाइम वो भी हमें बोले कि हमारा क्या भी बिजनेस नहीं है, हमारा ये जो भी है हमें खिदमत करेंगे, हमारे बहुत सारे वीडियोस में अल्हम्दुलिल्लाह हम बोलते हैं। और इंशाल्लाह जो हमारे अप्रैल का ये जो इशू हो गया था जो वीजों की बिना पर, ये खाली हमारे ट्रैवल्स का नहीं, बल्कि तमाम फर्स्ट इंडिया वालों को करे, बाद में पूरी दुनिया वालों को, सऊदी जो शिरका वाले जो वीजा देते हैं इसे बंद कर दिए, नहीं तो अगर नहीं बंद करते तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आज तक जितने भी बच के ही पूरे जाके रहते वहाँ पे। और मैं और एक बार कह रहा हूँ कि जो भी हमारे जो अप्रैल में नहीं जा सके वीजे की बिना पर, इंशाल्लाह बहुत सारे अहबाब जुलाई के फर्स्ट वीक में डाल दिए हैं, बहुत सारे अहबाब जो जुलाई के फर्स्ट वीक में हमारे 2-3 तारीख को जो हम बैचेस का ये करें उसमें डाल दिए, इंशाल्लाह आपको जुलाई के पहली वीक में इंशाल्लाह आपको लेकर जाएंगे जितने भी हमारे अहबाब उम्र को जाने वाले बच्चे हैं उनको। और जो हमारे जो जुलाई के पैकेजेस हैं वो 15 तारीख के बाद में हैं, जो भी हमारे जुलाई के पैकेजेस हैं वो 15 के बाद के हैं, और इंशाल्लाह आपको जल्द से जल्द अगस्त के पैकेज का भी इंशाल्लाह आपको ऐलान करेंगे। और तमाम अहबाब से मैं और एक बार कह रहा हूँ कि किसी की बातों में ना आए, अगर कोई भी हमारे खिलाफ बोलें तो उनकी बातों में ना आए, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ऊपर आप भरोसा करें, जैसे आप पहले भरोसा करके हैं इंशाल्लाह इन बार भी हमारे ऊपर भरोसा करें, इंशाल्लाह हमारी खिदमत कहीं से हम पहले कर लेके आते थे इंशाल्लाह उससे बेहतरीन करने की हम कोशिश करेंगे। किसी को कुछ भी मालूम चाहिए तो हमसे बात करें, नहीं तो जो हमारे हाजी जाके आए हैं इंशाल्लाह उनसे भी आप बात कर सकते हैं, हमारी खिदमत कैसी है, हमारे होटल्स कैसे हैं, मक्के के डिस्टेंस, मदीने का डिस्टेंस, उनके ज़ियारतें हैं, जो भी हैं इंशाल्लाह आप उनको भी बात कर सकते हैं। जो भी हमारे हाजी जाके आज भी आए हैं इंशाल्लाह सुबह में भी आएंगे और कल शाम में भी ग्रुप आएगा इंशाल्लाह, जुमेरात जुम्मा तक जितने भी हमारे हाजी हैं इंशाल्लाह वापस आ जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।